हालेलुया। सर्वशक्तिमान जीवित परमेश्वर पिता, एक बार फिर से तेरी हजूरी में आते हैं, तेरा धन्यवाद करते हैं और तेरे बेटे को तेरे पास लेकर आते हैं। तेरे बेटे के शरीर में जो भी प्रॉब्लम है तू जानता है, जो भी दुख है, जो भी तकलीफ है तू जानता है। हर एक विषाणु जो गलत है परमेश्वर, इसी समय तूने मुझे वो अधिकार दिया, उस अधिकार का इस्तेमाल करता हूँ और उस अधिकार का इस्तेमाल करते हुए हर एक गंदी स्पिरिट को, हर एक गंदी दुष्ट आत्मा को जो बेटे के जीवन में काम कर रही है, इसी समय मैं अपने पांव तले रौंदता हूँ और भाई के जीवन से नष्ट करता हूँ। और पिता, तूने कहा कि संकट के दिन तू मुझे पुकार, मैं तुझे छुड़ाऊंगा। आज पिता तेरे बेटे पर एक भारी संकट आन पड़ा है, जिस वजह से पिता परमेश्वर उनकी बॉडी में पेन और पिता परमेश्वर उनको जुकाम खांसी जो भी इंफेक्शन है तू जानता है। आज हर एक इंफेक्शन, हर एक कमजोरी, हर एक तकलीफ तेरे नाम से दूर हो जाए, क्योंकि पिता रईनूली खारासी बाराबलाबा, इसी समय हो नीला रासी खाराबलाबा रासी खुली दलवा, इसी समय मेरे राजा तेरे नाम की महिमा उस बेटे के जीवनों से हो। इसी समय तेरे वचन की सामर्थ तेरे बेटे के जीवन में काम करे, जैसा कि लिखा है कि मैं तेरा चंगा करने वाला यहोवा परमेश्वर हूँ। आज पिता तेरा छेदा हुआ हाथ बढ़ा और उस भाई के सर पर रख। इसी समय हर एक बीमारी जाए, इसी समय हर एक तकलीफ जाए, इसी समय हर एक सिचुएशन जो बेड पड़ी है आज से खुल जाए प्रभु यीशु मसीह के नाम से। और पिता तेरी महिमा, तेरी बड़ाई और तेरी प्रशंसा आज तेरे बेटे के मुख से हो। तेरी महिमा हो परमेश्वर। तेरा दिल से करोड़ों बार धन्यवाद करता हूँ। तूने अपने बेटे को छू लिया है, तूने अपने बेटे को छुड़ा लिया है, इसलिए तेरा दिल से करोड़ों बार धन्यवाद करता हूँ। और धन्यवाद से इस प्रार्थना विधि हमारे उद्धार करता है यीशु के नाम, आमीन। बोलो भैया आमीन। आमीन। अभी चेक करो एक बार थे, हाँ चेक करो कि मतलब कहाँ को लाग रहा था, चेक करो एक बार। हाँ ठीक है।